अकोला येथील प्रभात क्रमांक एक मधील भारत नगर येथील नागरिक गेल्या अनेक वर्षापासून रस्ते व नाल्यांच्या सुविधापासून वंचित होते ज्यामुळे त्यांना खूप त्रास सहन करावा लागत होता या सगळ्या समस्याला घेऊन सुमैया अली राष्ट्रीय अध्यक्ष नारी शक्ती सेवा फाउंडेशन यांनी अकोला मनपा प्रशासन जिल्हा अधिकारी तसेच नगर विकास मंत्रालय पर्यंत पाठपुरावा करून रस्ते व नाल्यांचे काम करण्यास यश मिळविले आहे यामुळे प्र भाग क्रमांक एक भारत नगर मध्ये बरेचसे रस्ते व नाल्यांचे काम पूर्ण झाल्यामुळे प्रभागातील नागरिकांनी समाधान व्यक्त करत मोठ्या प्रमाणात अली यांचा जंगी सत्कार केला या प्रभागामध्ये आलेल्या लोकांनी काहीच काम केले नव्हते म्हणून या भारत नगरची परिस्थिती बिकट झाली होती या मोहल्ल्याचे नाव भारत नगर असल्यामुळे सुमय्या अली यांना वाईट वाटत होते की भारत नगर येथील नागरिकांना जीवन जगणे कठीण झाले होते गर्भवती महिलेपासून आजारी रुग्ण तसेच शाळकरी मुलांना खूप त्रास सहन करावा लागत होता या सगळ्या बाबी लक्षात अली यांनी प्रशासन मंत्रालय गाठून धावपळ सुरू केली व मोठ्या प्रमाणावर या प्रभागात विकास घडवून आणला व हेही सिद्ध करून दिले जर माणूस शिकला सवरलेला असेल त्याला कायद्याचे भान असेल तर त्याला निवडणूक लढणे व निवडून येणे महत्वाचे नि तो समाजसेवेच्या दृष्टीने पण विकास करू शकतो सुमैया अली यांनी प्रभागात मोलाची कामगिरी बजावल्यामुळे प्रभागातील जनतेने त्यांचे जंगी स्वागत केले यावेळी प्रभागातील महिला व पुरुष आणि लहान मुले शेकडोंच्या संख्येने उपस्थित होते यामुळे सुमैया अली यांचे सर्वत्र अभिनंदन होत आहे आज ये जो प्रभाग क्रमांक एक में आपका सत्कार किया है नौजवानों ने और यहाँ की महिलाओं ने और नागरिकों ने तो आपको कैसा महसूस हो रहा है और ये सत्कार किस बारे में किया गया मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है जनता का इतना सारा प्यार और सपोर्ट देख कर और ये बताते हुए भी बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है कि हमारा जो प्रभाक कर्मा के भारत नगर का नाम रखा गया है ये हमारे महान देश भारत के ऊपर इसका नाम रखा गया है और इधर चार नगर सेवक होने के बाद इन लोगों ने इस भारत नगर की बहुत घटिया हालत कर दिए थे पूरी तरीके से सड़ा दिए थे और ये सब चीज़ों को देखते हुए हम लोगों ने नारी शक्ति सेवा फाउंडेशन के माध्यम से नगर विकास मंत्रालय से करोड़ों रुपए के काम इस भारत नगर में लेकर आए और पूरा विकास कंप्लीट करवाया और इसी प्रकार से मैं नगर विकास मंत्रालय शुक्रिया अदा करती हूँ कि इन लोगों ने हम लोगों को सपोर्ट किया और हमारे कामों को पूरी तरीके से अंजाम देने में हमारी सहायता की तो क्या कंप्लीट हो गए हैं काम के कुछ काम बाकी भी है यहाँ के अभी नहीं ऑलमोस्ट तो कंप्लीट हो ही चुका है लेकिन प्रभात के केक में सिर्फ एक एरिया नहीं है बहुत सारे एरियाज आते हैं और इन अल्लाह जो बचे हुए जैसे बीके नगर है लक्ष्मी कॉलोनी है और अदर जो एरियाज है उनके भी काम बहुत जल्दी पूरे कर दिए जाएंगे आपने बताया कि नगर सेवकों ने यहाँ पर कुछ नहीं किया जी। लेकिन कुछ नगर सेवक तो आमदार की टिकट मांग रहे हैं और वो आमदारी के सपने देख रहे हैं। इसके बारे में आपका क्या कहना है देखिए वो नगर सेवक जो आमदारी की टिकट मांग रहे हैं, मैं उनके लिए इतना ही बोलना चाहूंगी और आपसे ये रिक्वेस्ट करती हूँ आप एक बार प्रभाकर्मा के विजिट करें और नगर सेवकों की पोजीशन देखें कि एरिया में उनकी पोजीशन क्या है कि अगर उनके नेताओं को ये सारी चीजें प्रभाग में उनकी पोजीशन पता चले तो उनके नेता लोग उनके साथ फोटो निकालना भी पसंद ना करें मतलब इतनी बुरी हालत है उनकी वार्डों में बहुत बुरी पोजीशन है बहुत ज्यादा बुरी तो चलो आपको बहुत-बहुत बधाई बहुत बहुत हो आपका सत्कार किया नागरिकों ने बहुत-बहुत शुक्रिया सर और एक चीज और बताना चाहूंगी मैं के आज के इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं सभी लोगों को बोलना चाहूँगी कि एजुकेशन मोस्ट इम्पोर्टेंट है हमारे लिए कलम की जो ताकत है कलम सबसे बड़ा हथियार है हमारी ज़िंदगी में तो मैं सभी लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग भी एजुकेशन का नॉलेज लें कॉन्स्टिट्यूशन कायदे का नॉलेज रखे क्योंकि अगर आप लोग पढ़े लिखे आपके पास कायदे कानून की मालूमत है तो आपको ना इलेक्शन लड़ने की ज़रूरत है चुनकर आने की जरूरत है आपको अगर कायदे का नॉलेज है तो आप आपकी कलम के बेस पर भी सारे कामों को अंजाम मोहम्मद फारूक विदर्भ न्यूज खामगांव